आप सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं आपको अपनी 5th क्लास में बताऊंगा कि नोज से रिलेटेड जितनी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कफ, कोल्ड, नोजी नोज, साइनस डिसऑर्डर, नोज इन्फेक्शन जैसी बीमारियों को हम घर बैठे कैसे ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको जीनी या पेन दोनों में से आप किसी भी प्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना थंब लेना है। अब जो आपका थंब है वो फेस को रिकॉग्नाइज करता है, तो फेस के बीच में क्या होता है, नोज। वैसे जो हमारा थंब है उसमें एक उभरा हुआ पार्ट होता है, नोज। उसको आप लगातार रोज कम से कम 1 मिनट तक अगर आप मसाज देते हैं तो आप इन सभी बीमारियों से जल्द ठीक हो जाएंगे। धन्यवाद।